Society presents Concert for Peace. Concert for Peace. So here we'll be having in the first round as a vocalist Mr. Fareed Khan and Mr. Adnan Khan on sitar, accompanied by Zuhair Ahmed Khan on tabla. And in the second round we'll be having Pandit Ajay Prasanna on flute and Mr. Murad Ali on sarangi, accompanied by Hafiz Ahmadji on tabla. But before we begin all this, as this being a tradition, to start a program with the lighting of the lamp. So I would like to call the distinguished personalities who have come here all the way to bless us. To please do join us on the stage, Swami Prakarshanand ji, Sayyid Mazhar Ali Nizami sahab aur unke sahabzade and sahabzada Sayyid Ali Hamza Chishti sahab and Hazrat sahabzada Sayyid Sultan Chishti sahab. So please, sir, please do come here on the stage for the lamp lighting ceremony, and please bless the audience with your gracious presence. Thank you. This is my humble submission. Whensoever somebody is being called upon the stage, so this being our duty, to just please give them a good round of applause in their honor. Thank you so much. Thank you. Because whensoever we are honoring somebody, that's an honor to us in return. The lamp lighting is going on. Tradition handed down from generation to generation. Thank you so much. Hazrat Sahibzada Sayyid Sultan Chishti Sahab will facilitate Swami Prakarshanand ji. Good round of applause. I would request Swami Prakarshanand ji to just please bless the audience with his golden words. I would like to start this today's evening, a very beautiful function, with the mantra of Vedas, which says, let everyone be moved from the ignorance to the knowledge. Let everyone move from darkness to the ignorance, darkness to the light. Let everyone go from the state of mortality to the state of immortality. Om Asato Ma Sadgamaya Tamaso Ma Jyotirgamaya Mrityurma Amrutam Gamaya. Om Shanti Shanti Shantihi. I would like to congratulate Raga Mandra Music Foundation for organizing such a beautiful program today. I think you know also, music is a path which can take us to the heights of divinity. It is from Swara to Ishvara.
sa re ga ma pa dha ni sa. These are the swaras, which in Sanskrit call as akshara. Akshara means imperishable. He who selflessly practices this beautiful sadhana and dedicate one's own action to the lotus feet of the Lord, the Supreme Truth, he will definitely reach to the supreme bliss and peaceful state. So, for every one of us, it's a great opportunity to be with this Swara and reach to the Ishwara. My deep prayer, sincere prayer at the lotus feet of the Lord for making this program a grand success, and my great good luck to every artist who will be performing for this great message of peace to the world. Let us be in the presence of divine swaras, which can take us to the highest supreme truth. Thank you for giving me this opportunity to share my thoughts. Thank you very much. और मैं शुक्रगुजार हूँ उन लोगों का कि जिन्होंने ये कॉन्सर्ट ऑर्गेनाइज़ किया और मुझे यहाँ पीस पे बोलने का मौका दिया। मैं जिस जगह से आया हूँ वो अपने आप में एक शांति का, एक अमन का दुनिया में प्रतीक है। जहाँ कोई भी आता है अपने मन को लेकर, अपने रूह को लेकर, अपने जिस्म को लेकर, या दुनिया की कोई भी परेशानियाँ लेके आता है, जिसे हम अशांति भी कह सकते हैं, वो शांति प्राप्त करता है। उन्हीं की तालीमात से, उन्हीं के मैसेज से, आपसे कुछ बातें उन्हीं के अल्फाज में कहूँगा कि जिनका नाम ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती अजमेरी है, जिनकी तालीमात सिर्फ इतनी थी कि उनका कहना था कि उनका जो फ़र्ज़ है वो अहले सियासत जाने, मेरा पैगाम मोहब्बत है जहाँ तक पहुँचे। मैं सैयद अली हमज़ा चिश्ती, जो उनके घराने का एक गुलाम हूँ, मैं कहना चाहूँगा, मैं मानता हूँ कि इंसानी ज़िंदगी में पीस रहने सहने का, तहजीब का, सभ्यता का एक भाग है, और इसका बहुत बड़ा दखल इंसानी ज़िंदगी में है। इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। इसके बग़ैर इंसान को वहशी, ज़ालिम या जाहिल कहा जा सकता है। इंसान की ज़िंदगी में अमन, और अगर वो इंसान है तो उसके लिए इंसानियत होना लाजमी है, और जो इंसान है उसके लिए दिल में दर्द होना लाजमी है। वो दर्द ही हकीकत में पीस है, जिसकी ज़रूरत उसे हर जगह पड़ती रहती है। पीस अगर एक अकेला इंसान है कि जिसका कोई भी पेशा है, उसे पीस की तलाश रहती है, उसे अमन की तलाश रहती है कि वो अपने काम को ईमानदारी से कर सके, लोगों के बीच में अपना एक किरदार बना सके और अपनी अच्छी सोच रख सके। और इसी तजुर्बे के साथ, इसी इल्म के साथ लोगों की मदद कर सके, और साथ ही साथ लोगों को अच्छी ज़िंदगी जीने में उनका मार्गदर्शन कर सके। मैं स्वामी जी की एक बात से बहुत प्रसन्न हुआ कि उन्होंने कहा कि अंधेरे से उजाले की तरफ, वो मुझे बहुत पसंद आई। तो मैं कहना चाहूँगा कि जिस तरह आज के टाइम में, इस वक्त में सबसे ज़्यादा ज़रूरत अमन की ही है, चाहे वो परिवार हो, क्योंकि आज की फैमिली सेपरेट तो होती जा रही हैं, लेकिन उनके साथ उनके दिल भी सेपरेट होते जा रहे हैं। अगर वो अपनी ज़िंदगियाँ खुशी और मोहब्बत के साथ जीना चाहते हैं, एक दूसरे की प्रॉब्लम्स को हल करना चाहते हैं और एक दूसरे के साथ रहना चाहते हैं, तो उन्हें पीस से काम लेना होगा। उसी और ये फिक्र करनी होगी कि ऐसा कोई काम ना करें कि जिससे उनकी फैमिली की बदनामी हो। ख़ास तौर पर
मुझे दुनिया की तो नहीं पता, लेकिन मेरे मुल्क हिंदुस्तान, जिससे मुझे भी मोहब्बत है, आप लोगों की मोहब्बत है, इस देश में सभ्यता कई हैं, मज़हब कई हैं, फिरके कई हैं, तबके कई हैं, और अलग अलग सोच रखने वाले कई समुदाय हैं कि जो ज़रा ज़रा सी बात पे झगड़ते रहते हैं। दुनिया के और हिंदुस्तान के कई विद्वान, आपने आप हमारी ज़बान में कहते हैं कि पीर, आपकी ज़बान में कहते हैं स्वामी, इस कोशिश में लगे हैं कि किसी तरह इन लोगों के दरमियान, इन लोगों के बीच में पीस कायम की जाए और इन लोगों को इसके चारों तरफ बसा दिया जाए। क्योंकि अगर ये लोग ज़रा ज़रा सी बात पर लड़ते रहेंगे तो दुनिया में कभी अमन शांति कायम नहीं हो सकती। अगर हमें अमन और शांति कायम करनी है तो इन लोगों के बीच में हमें पीस कायम करना पड़ेगा। अगर हम मुल्कों की भी बात करते हैं, जिससे हर मुल्क इस ज़माने में, इस वक्त में जूझ रहा है, जो परेशानी व शांति है, तो अगर हमें इस जहाँ में शांति पैदा करनी है, शांति तो पैदा है ही, शांति को कायम करना है, तो हमें मुल्कों को करीब लाना होगा। इस साइंस के ज़माने में, इस मेटालास्टिक वर्ल्ड में, मुल्क एक दूसरे के करीब आ रहे हैं, आ गए हैं, सहयोग बढ़ रहा है, सहयोग से दोस्ताना रिश्ते भी बढ़ रहे हैं, और दोस्ताना रिश्तों से आपस में मोहब्बत भी बढ़ रही है। और ये मोहब्बत कायम रहनी चाहिए, और हमें कायम करने की कोशिश करना चाहिए कि जिसके ज़रिए इंसानियत महफूज रहे और लोग सुकून और खुशहाली के साथ जी सकें। आखिर में मैं उन आपसे ये कहना चाहूँगा कि पीस जो वर्ड है, म्यूज़िक और पीस का क्या रिश्ता है, कि म्यूज़िक से हमें पीस प्राप्त होता है और पीस से हमें सुकून हासिल होता है और सुकून से रूहानी तरक्की हासिल होती है। और यही वजह है कि सदियों से भजन कीर्तन, कवालियाँ और पिक्चर्स को म्यूज़िक के ज़रिए अदा किया जाता है। मैं अपने अल्फाज को मुख्तसर अंदाज में अपने दादा, जो एक संत थे, सैयद हलीम चिश्ती, उनकी कॉल के साथ ख़त्म करना चाहूँगा कि वो कहते थे कि पहले सीखो प्यार पढ़ना, वेद कुरान बात को, इंसान पहले बनो हिंदू मुसलमान बात को। थैंक यू ऑल ऑफ यू। थैंक यू सो मच। वी एक्सपेक्ट सम मोर अप्लॉज, जोरदार तालियां, because message of peace from a magnificent personality close to God. सभी जो बड़े आदरणीय लोग बैठे हुए हैं, सभी से इजाज़त लेना चाहेंगे और आप दुआ कीजिए हमारे लिए कि हम कामयाब हो सकें। राग शुद्ध कल्याण से अपने कॉन्सर्ट की शुरुआत कर रहे हैं, सबकी आज्ञा लेके, सबकी इजाज़त लेके। Thank you.
Na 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 na
थोड़ा सितार के वॉल्यूम बढ़ा दीजिए।
Mama
Thank you.
Ah
संग तन मोरा मन पीरू का सो दो भय कहिरम मो thank you.
Thank you.
Powerful vocals and tanpura and tabla. Please, the other accompanist on the tanpura, please come here on the stage. Thank you so much.